अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एस स्टोर। अच्छा, ये देखिएगा इम्पोर्टेड लॉट के अंदर हमारे पास ये रिमिंगटन का हेयर ड्रायर आ गया है और ये हॉट एंड कोल्ड ऑप्शन के साथ है। चूंकि ये देखिए, ये इसका कोल्ड ऑप्शन है। ऑप्शन भी इसका बहुत ज़बरदस्त है। ये इसकी हीट रॉड आप देखें, आहिस्ते आहिस्ते जो है हीट हो रही है। ठीक है, ऑर्डर जो है आप लोग व्हाट्सएप पर करेंगे और लिमिटेड स्टॉक के साथ है। ठीक है, इसके साथ जो है आपको सोलून प्रोफेशनल नोजल भी मिल जाती है, जो इसके आगे इजीली आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ठीक है।